And from the cause of this problem is the mobile. You know, because the reality is that when you give that child a phone, you don't know what he's looking at. And all those things, those ideas that, for example, education doesn't serve you anything or it's not going to help you in the future, all those things, you're getting it from the internet, actually. So. I know, but you need to tell them because now that they're not happy. Did you meet with the Moon's cousins today? All of them are the same age. And mashallah, they're coming off a very, like, good background, but still they need to talk. And many of them are doing justice to them. We are not there. Just to make it perfect. So I was really thinking of having them all sitting with you. And I will be sitting as well. Their mothers are not السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرحبا بعودتكم أيها الطلاب الكرام إلى درس الحديث من جديد، فحياكم الله وبارك الله في علمكم وفي عملكم وفي عمركم وفي كل شيء ما عندكم من الله سبحانه وتعالى. عزیز طلبہ، اللہ کے فضل و کرم سے اور اس کی توفیق سے مشکات المصابیح کے سلسلہ دروس کا یہ نیا اپیسوڈ آپ کے سامنے موجود ہے، اور ایک اور دو یہ حدیثیں جو ہمارے سابقہ لیسن یا سبق سے تعلق رکھتی ہیں، یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ مطالعہ سے رہ گئی تھیں، اس کو بھی ہم شامل کر لیں آج کے سبق میں. پھر انشاءاللہ آج کے نئے سبق کی طرف آتے ہیں. 2842 یہ کتاب البیوع، اور اس سلسلے میں جو ہمارے پاس باب تھا وہ تھا کہ جو ممنوع خرید و فروخت ہے یا تجارت لین دین یا کاروبار، اس سلسلے میں یہ ہمارے پاس احادیث آ رہی ہیں. تو 2842 یہ حدیث، یہ ہم دوبارہ ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. وعنہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے، قال، وہ کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو بعت من اخیک ثمرا، اگر تو بیچے اپنے بھائی کے ہاتھ کوئی پھل، یہ مت مراد ہے کہ پھلوں کا کوئی باغ یا پھل آور کوئی اپنا کھیتی وغیرہ یا فصل، فاصابت ہو جائے خاتون، تو اسے کوئی ڈیزاسٹر پہنچے یعنی کوئی آفت اس پر آ جائے، فلا یحل لکا، تیرے لیے جائز نہیں ہے، انتا خود من شیئن، کہ تو پھر اس کے باوجود اس سے کوئی چیز لے، ان کی قیمت تو اس سے کچھ وصول کرے. بما تاخذ مال اخیک، کس بنا پر، کس بنیاد پر تو اپنے بھائی کا مال لے گا، بغیر حق کے، بغیر حق کے، جبکہ اس کا سارا جو کھیتی کا پھل وغیرہ ہے یا اناج ہے وہ سب برباد ہو گیا ہے اس طوفان کی وجہ سے یا ڈیزاسٹر سے. رواہ مسلم، اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے. تو یہ حدیث میں مذکور لفظ جائے ہاتن کا مطلب ہے آفت، اس کو انڈر لائن کیجئے. اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ سبحان اللہ بکرت واصیلہ. آگے بڑھتے ہیں عزیز طلبہ، ہمارے پاس جو نیکسٹ حدیث ہے وہ ہے 2800 یعنی 2843 حدیث ہے. وانی بن عمر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ روایت ہے، قال، وہ کہتے ہیں، کانوا یبتاعون الطعام فی اعلی السوق، کے لوگ جو ہیں وہ خریدتے تھے کھانا یا اناج وغیرہ بازار کے بالائی حصے میں. بازار کے بالائی حصے سے مراد ہے کہ شروع کے بازار کے شروع میں ہی اوپر والا جو حصہ ہے جس جہاں سے ابتدا ہوتی ہے بازار کی.
यहाँ से ताजर जो है वो अपना सामान लेकर आते हैं, दाखिल होते हैं, वही लोग जो है वहां ताजर पहुंच जाते और उनसे वो खरीद लेते इससे पहले कि वो अनाज पूरे बाजार में आता। भाई अभी ऊना ऊफी मकान ही, तो फिर वो वहीं से ही अच्छे रेट में लेकर मुनासिब तो महंगे दामों वहीं शुरू बाजार में ही बेच डालते। फनहा हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बैइही फी मकान ही हत्ता यनकुलू हो। तो जब ये मामला जो है फैला तो उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हुआ तो आपने उन्हें रोक दिया अन बैइही उसको फरोख्त करने से फी मकान ही उसी जगह पर जहाँ से उन्होंने उस माल को खरीदा होता था। हत्ता यनकुलू हो यहाँ तक कि वो उसको लाकर आम मंडी में उसको मुंतकिल कर दें रख दें। रवाहु अबू दाऊद इमाम अबू दाऊद ने उसको रिवायत की हदीस को वलम अजीद हो फिस सही हैन। और जो साहब मिशकातुल मसाबी हैं उनका ये कहना है कि मैंने इस हदीस को सही हैन में नहीं पाया। 2843 यानी 2843 हदीस है। मतलब यही है इस हदीस का कि लोग अनाज को अपने कब्जा में कर लेने से पहले उसे उसी मकाम पर फरोख्त कर दिया करते थे जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने से उन्हें रोक दिया था। तो बाज यानी आजकल तो मंडियों में ऐसे ही होता है कि वो सामान उतरा भी नहीं होता अपने अपने पास, वो अपने कब्जे में नहीं करते कि आगे वो उसको उतरने से पहले ही आगे बहुत महंगे दामों वहीं फरोख्त कर देते हैं जहां वो खरीदते हैं और उन्हें खासा वहां समझते हैं कि हमें फ़ायदा हो गया है। तो ये दूसरे लोगों की हक तलफी है जो कि बाज़ार में लोग बैठे इंतज़ार कर रहे होते हैं और उन्हें फिर मुनासिब दामों एक तो अनाज या गल्ला बर वक्त नहीं मिलता और दूसरा ये है कि वो मुनासिब दामों नहीं मिलता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से उन्हें रोक दिया। आगे हदीस है वान वो अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है वो कहते हैं काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन इब्तअअ तअअमन जो खरीद करे कोई अनाज या कोई खाना या खाने की कोई चीज़ फला यबीउ हत्ता यस्तौफियहु तो उसको मत बेचे यहाँ तक कि उसको अपने कब्जे में कर ले यानी अपने अपने ज़ेर निगरानी वो अपने स्टोर में ले आए अपनी जगह में ले आए जहाँ वो उसको फरोख्त करे आगे नए जो कस्टमर्स हैं उनके यहाँ। तो ये है असल तरीका जो कि अपना शरीयत के अंदर हमें अल्लाह और उसके पैगंबर ने हमें बताया है। तो अजीज़ तलबा हमारा ये जो आज का सबक है 7 एपिसोड नंबर 7 ये अल्हम्दुलिल्लाह इस हदीस 2843 से लेकर 2849 तक है। तो अब हम अपने इस आज के लेसन में मुंतकिल हो चुके हैं अल्लाह की तौफीक से। तो बहर आते हैं अहादीस की जानब, अहादीस का सिलसिला जारी है। हदीस में अल्फाज हत्ता यस्तौफिया इनको अंडरलाइन कीजिए, इसका मतलब है कि यहाँ तक कि वो जो ख़रीदने वाला है माल को वो पूरी तरह उसे अपने कब्ज़े में ले ले। ठीक है जी, आगे हमारे पास है 2845 वफ़ी रिवायत इबन अब्बास अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला नुमा की रिवायत में ये अल्फाज हैं हत्ता यक्तालहू यानी हत्ता यस्तौफियाहू के बजाय जो ऊपर हदीस आई है बकिया इसका जो मतन है वो सेम वही है जो कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह नुमा से मरवी है, सिर्फ ये अल्फाज मुख्तलिफ हैं हत्ता यक्तालहू। जाबिर रज़ी अल्लाह अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह नुमा से ये पूरी हदीस जबकि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह नुमा से ये हदीस के साथ हत्ता यस्तौफिया के बजाय हत्ता यक्तालहू यहाँ तक कि वो उसको अच्छी तरह माप ले यानी ख़रीदने वाला उस माल को माप ले। अल्फाज मुख्तलिफ हैं बाकी ये भी हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है और सही है लेकिन दोनों पर अमल है। हत्ता यस्तौफियहू भी मतलूब है शरा में और हत्ता
यकता लहू भी मतलूब है शरा में कि उसको अच्छी तरह माप ले, धोखा ना खाए और ना धोखा दे। ला तरारा वला दिरारा, शरीयत ताहरा में ना ये कि किसी को तकलीफ यानी नुकसान दो और ना खुद नुकसान उठाओ। 2845 हदीस हो गई और ये मुत्तफ़क़ अलैह है। आगे है 2840, वानी बिन अब्बास इन अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह से रिवायत है, कहा वो कहते हैं अम्मल्लज़ी नहा अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहाँ तक वो चीज़ है जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका है, फ़हुवत ताम, तो ये वो खाना है या अनाज है या खाने की किस्म, युबा के वो बेच दिया जाए, फरोख्त कर दिया जाए। हाँ जी, हत्ता युक्बादा, यहाँ तक उसे कब्ज़े में ले लिया जाए, यानी कब्ज़े में लेने से कबल ये उस खाने को अपने अपना फरोख्त करना या आगे उसको कीमत लगा कर दूसरे के हवाले कर देना, जबकि वो अभी उसने किसी से खरीद कर अपने कब्ज़े में नहीं लिया उस खाने की चीज़ को, या कोई और भी चीज़ हो, सिर्फ खाने की तो यहाँ एक मिसाल है, कोई अनाज हो या कोई फल हो या कोई, तो जब तक, या कोई जानवर हो या कोई माल हो पड़ा हुआ तो स्टोरेज में, जब तक वो अपने स्टोरेज में ना लाए और अपने कब्ज़े में ना करे वहाँ, वो उसको वहीं से ना बेचे। काल इब्न अब्बास अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह नुमा जो कि हदीस रावी हैं, वो ये कहते हैं कि वला अहसिबु कुल्ला शैइन इल्ला मिसलहू, यहाँ तो जो तआम की बात है जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे रोका कि वो कब्ज़ा करने से पहले आप बेच दिया जाए, बल्कि यहाँ मैं ये गुमान करता हूँ, वला अहसिबु, नहीं मेरा गुमान मगर ये कि कुल्ला शैइन, हर चीज़ के बारे में, इल्ला मिसलहू, यही यानी इसी, मगर इसी मिसल ही, यानी यही हुक्म है हर चीज़ के बारे में जो भी खरीदी जाए या फरोख्त की जाए, तो उसके बारे में यही हुक्म है कि आदमी अपने कब्ज़े में ले ले, पूरी तरह कंट्रोल हासिल कर ले उस पर, फिर उसको आगे नए गाहक लगें और फिर वो उसको फरोख्त कर सकता है। 2840 हदीस, तो ये जो हदीस है ये, हाँ जी, मरवान अपनी हुकूमत में सिपाहियों को तनख्वाह के इवज में एक कागज़ पर लिख देता, इतना अनाज फलां जिला के फलां गांव में जाकर ले लो। मरवान बिन हकम बिन आस जो था ना उमवी खलीफा, उसका ये काम था जी। मरवान अपनी हुकूमत में सिपाहियों जो कि मुलाजम थे उनको तनख्वाह के इवज में, तनख्वाह देने की बजाय क्या करता, एक कागज़ पर लिख देता कि इतना अनाज फलां जिला के फलां गांव में जाकर ले लो। सिपाही लोग बगैर अनाज लिए लोगों के हाथ वो कागज़ बेच देते, तो उस वक्त सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने मरवान को यही हदीस सुनाई और फरमाया कि तूने सूद को हलाल कर दिया। ये आज बड़ी बात होती है ये ना, पता है अब आप ये जो बॉन्ड्स होते हैं ये लोग खरीदते हैं बॉन्ड्स और आगे फिर बेचते हैं उनको डबल और ट्रिपल, इसी तरह ज़मीनों में घपले होते हैं अल्लाह अकबर, पौने पौने में लेकर उनको रजिस्ट्री के बगैर उनको अपने हाथों हाथ को फार्म दिया और फार्म जो है उसको, उसके फार्म को फिलअप किया, पैसे अपनी जेब में डाले और दूसरों को जनाब वो औने पौने में या जो जितनी ली थी उससे थोड़ी सी ज़्यादा कीमत में वो चीज़ आगे निकाल दी। तो ये इंतहा दर्जे का धोखा फरेब है, शरीयत के अंदर बड़ा ही नुकसानदेह है। तो मरवान ने ये काम किया जब, तो वो तो खैर किसी हद तक बात ठीक थी, लेकिन उसने दरवाज़ा किसका खोला, एक एतबार से धोखे और फरेब का, कि लोग जो हैं वो कागज़ से अनाज लेने के बजाय वो कागज़ बेच देते लोगों के हाथों उस अनाज से भी कहीं ज़्यादा कीमत में। तो उस वक्त सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने मरवान को यही हदीस सुनाई और फरमाया कि तूने सूद को हलाल कर दिया, कि बगैर कब्ज़ा किए लोग अनाज के कागजात बेच डालते हैं, तो मैंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस सुनी है। कौन कह रहे हैं? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु, कि अपने कब्ज़ा में लिए बगैर अनाज बेचना दुरुस्त नहीं। तो फिर मरवान इस काम से रुक गया।
इसका मतलब ये हुआ कि मरवान ने यूं ही सुना हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु की इस बात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, तो फिर वो फौरन इस बात से रुक गया। 2847 हदीस। वन अबी हुरैरा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉल, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तलक्का रुकबान अली बैन, तुम मत मिला करो काफिलों को खरीदो फरोख्त के लिए। हाँ जी, यानी बैर के लिए, यानी कोई चीज़ खरीदने के लिए या बेचने के लिए बाहर काफ़िले जो आते हैं उनको आगे जाकर भाग करना मिला करो, यानी अपने जो शहर है उससे बाहर जाकर। वला यबिअबादुकुम अला बैइ बादन, और ना कोई तुम में से किसी की बै पर, यानी किसी के सौदे पर कोई सौदा करे। वला यबिअबादुकुम अला बैइ बादन, ठीक है जी। वला तनाजशु, और ना बोली दो नजश। तनाजशु ये होता है कि आदमी लेना नहीं चाहता कोई चीज़ तो कीमत बढ़ाने के लिए दूसरे के कहने पर वो बोली लगाता है जी कि मैं इतनी को लूँ, इतने की लूँगा, हालांकि लेना नहीं वो चाहता। और दूसरे लोग जो खरीदार होते हैं, जो चाहते हैं लेना, वो ये सुनकर उस कीमत पर वो चीज़ या उससे कम कीमत पर ले लेते हैं, तो हकीकत में वो शख्स जो है उसने कीमत बहुत ज़्यादा लगाई होती है और वो खरीदना चाहता नहीं होता। किस कदर ये धोखा और फरेब पर मबनी ये चीज़ आम मंडियों में ये बोलियाँ लगती हैं। वला तनाजशु, यानी बगैर खरीदने के कोई चीज़ इरादा किए बगैर कि कोई चीज़ खरीदे, महज कीमत बढ़ाने के लिए बोली लगाना। बाद में वो फिर कमिटमेंट की होती है उन्होंने, कुछ जो ये इस तरह की बोली लगाता है बड़े भाव रेट दे के साथ, तो वो बाद में जो बेचने वाला था उसमें से उसको जो कीमत वसूल होती है, वो बेचने वाला उसको उसमें से कुछ पैसे भी दे देता है। तो इंतहा दर्जे की धोखे पर मबनी ये एक रिश्वत और एक धोखे का एक सामान है। तो वला तनाजशु, बगैर इरादा खरीद के इरादे के किसी सौदे को या कीमत किसी चीज़ की कीमत को बढ़ाकर बोली लगाना। वला यबे हादिर लिबादिन, और ना बेचे कोई शहरी किसी बाहर का बदवी जो शख्स है बाहर का देहाती, उसके लिए कोई चीज़ ना बेचे। वला यबे हादिर, शहरी हादिर जो मुकीम है वो ना बेचे कोई चीज़ लिबादिन किसी बैरूनी रेगिस्तानी या किसी बदवी या देहाती शख्स के लिए या उसके हक में। वला तसुरु लेबेला वलगाना मा, और ना तुम दूध रोको बेचने के लिए जानवर, मसलन वला तसुरु ना दूध रोको किसी ऊँटनी का, यानी वलगाना मा, और ना बकरियों में से किसी बकरी का बेचने के लिए। एक दो दिन दूध नहीं दोते और वो दूध बहुत ज़्यादा आ जाता है थनों में, तो लेने वाला जो है वो ये समझता है कि ये बहुत ज़्यादा दूध देता है। फमन इब्ताहा, तो जिस शख्स ने ऐसा कोई जानवर खरीद लिया बकरी या ऊँटनी, बाद अदालिका इसके बाद उसको मालूम हुआ कि कते हाल फवा बिखैर नवरैन, तो वो दो सूरतों में से किसी एक का इख्तियार रखता है। फवा बिखैर नवरैन, बाद आई अहले बहा, इसके बाद के वो उसका दूध धो ले। उसका दूध निकालने के बाद वो दो चीज़ें हकीकते हाल जब मालूम हो जाए कि असल में दूध तो इसका कम था, ये तो स्टोर किया हुआ था दिखाने के लिए ताकि भाव अच्छा मिले, कीमत माकूल मिले, तो बाद उसका दूध धोने के बाद उसको, यानी जो खरीदने वाला है उसको कामों में एक एक दो कामों में से एक में इख्तियार है जिसको चाहे वो कबूल कर ले। रदिया अमसा, कहा अगर तो वो उस पर मुतमैन हो जाता है, राजी है कि ठीक है मुझे जैसा भी है जानवर, इसका दूध मुझे मेरी मुझे काफ़ी है उस कीमत के हिसाब से, अमसा कहा तो उसको रोक ले अपने पास। वह इन साखेता, और अगर वो नाराज़ हो जाता है उस पर कि मुझे धोखा हुआ है मेरे साथ तो ख्यानत हुई है, तो रद्दहा, तो वो उसको वापस लौटा दे, इख्तियार रखता है उसको वापस करने का उस जानवर को उसके मालिक की तरफ। वसा मिन तमरिन, और साथ फिर एक सा खजूर का भी दे दे, क्योंकि उसने कुछ अरसा उनका दूध जो है उससे फ़ायदा उठाया है। मुत्तफ़क़ अलैह। वफ़ी रिवायत लमुस्लिमिन, ये तो मुत्तफ़क़ अलैह इमाम बुखारी और मुस्लिम की रिवायत दोनों की थी, इमाम मुस्लिम की अकेले की एक रिवायत सही मुस्लिम में ये है, मनिश तरा सा इशातन, कि जिसने
खरीदी कोई बकरी मुसर्रातन, ऐसी कि जिसका दूध रोक लिया गया हो, यानी अपना रोकी जाने वाली, दूध रोकी जाने वाली जो बकरी है उसको जिसने खरीदा। मनिश्तरा शातन मुसर्रातन फवा बिल खियार, तो वो खरीदने वाला जो है वो इख्तियार रखता है, सलासत अय्यामिन 3 दिन तक, पर रद्दा अगर तो उसको वो लौटा दे वापस माल को, रद्दा माह अहसा मिन तामिन, तो उसे चाहिए कि वो उसके साथ एक खाने की कोई चीज़, एक सा जो कि 2.5 किलो बनता है हमारे यहाँ, यानी 2.25 किलो के करीब हमारे यहाँ उसका वेट है, वजन है, तो उसके साथ कोई चीज़ खाने की जो है वो दे दे। ला समरा गंदम ना दे, ठीक है जी, तो गंदम ना दे, लेकिन वो कोई चीज़ मसलन खजूर या कोई मनक्का या कोई अंगूर वगैरह खाने की जो उस वक्त चीज़ें और मुतदावल थी वो दे सकता है, क्योंकि उसने उससे कोई देर फायदा उठाया उसके दूध से। हाँ जी, तो ये हदीस जो है हमारे पास 2847 बड़ी मारूफ हदीस है, वला तनाजशु का तर्जमा है, और महद कीमत बढ़ाने की खातर बोली ना दो, वला आजी मुसर्रात यानी वला तसुर्रु, वला तसुर्रु को अंडरलाइन कीजिए, इसका मतलब यह है कि किसी जानवर की कीमत बढ़ाने की खातर उसका दूध ना रोको, वला तसुर्रु। हाँ जी, गंदम का सा ना हो, और इसके अलावा खजूर वगैरह जो मैंने बात कह दी है। दोबारा आगे आते हैं नेक्स्ट हदीस की तरफ। वान हुआ अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो कहते हैं काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तलक्कबुल जलाबा, हाँ जी बाहर से जो सामान लाने वाला ताजर है उसको जाकर बाहर ना मिलो, अमन तलक्का हो तो ये जो उसको जाकर मिले पहले पहल जाकर, फशतराओ मिनहू, और उससे उसने कोई चीज़ खरीद ली, फैज़ा आता सैयदुहु वसूक का, तो फिर जब वो उसका जो मालिक है वो असल मंडी में आया तो उसको पता चला कि ये तो यहाँ कुछ और ही कीमतें हैं, तो फावा बिल खयार, तो वो उस सौदे को वापस करने में इख्तियार रखता है। रवाहु मुस्लिमुन। तो हदीस में लफ्ज अल जलाबू का मतलब है बाहर से अनाज लाने वाला, जालबी से कहते हैं अल जलब जालिब। हदीस में हाँ जी फावा बिल खयार का मतलब यही है कि उसका मालिक चाहे तो सौदा रहने दे और अगर चाहे तो उसे फसख कर दे, फावा बिल खयार, ठीक है जी। तो अल्लाह शरीयत ने उसको इख्तियार दिया है, ये उस पर मौकूफ है, डिपेंड करता है कि वो उसको वापस कर दे या उसको अपना कबूल कर ले, रहने दे। वानी बिन उमर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है, काला, वो कहते हैं काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तलक्कबु सिला, मत तुम जाकर मिलो उस सिला, सिला कहते हैं सामान्य तजारत को, मुराद ये है कि ताजरों को ना मिलो जिनके पास तजारत का सामान है, हत्ता युख्बता बिहा इला सूक, यहाँ तक कि वो सामान उतार दिया जाए इला सूक के आम बड़ी मंडी में, उस वक़्त से पहले पहले उनके साथ जाकर ना मिलो। मुत्तफ़क़ुन अलैह, वही माना है इस हदीस का भी, 2849 असिला, इसको अंडरलाइन कीजिए, इसका माना है सामान तजारत। और आगे हदीस है 2850 वान हो अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु माँ से ही रिवायत है, काला कहते हैं काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यबी और राजुल ला बैखीन, मत फरोख्त करे कोई चीज़ आदमी अपने भाई की के सौदे पर या फरोख्त करने पर, यानी कोई शख्स जो है वो बैर ना करे अपने भाई की बैर पर जहाँ पहले सौदा हो रहा है या हो चुका है, वला यख तो बोला खितबत अखी, और ना ही कोई पैगाम निकाह भेजे किसी के पैगाम निकाह भेजने के बाद, इल्ला अय्याज़ना लहू, इल्ला ये कि वो शख्स जिसने पहले निकाह के लिए पैगाम भेजा है वो उसको इजाज़त ना दे दे, हाँ अगर वो राजी हो जाए इजाज़त दे दे तो फिर दूसरा जो है वो भी अपनी किस्मत आजमाई कर सकता है। 2850 हदीस है। तो मंगनी पक्की हो जाने के बाद किसी और के लिए जायज नहीं कि वो वही रिश्ता उनसे तलब करे,
ना लड़के वाले लड़की वाले से और ना उसके बरक्स। हाँ अगर बात चल रही है तो फिर कोई मजाक नहीं, अगर रिश्ते आ रहे हैं और बातें चल रही हैं फिर कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर कोई किसी का हो चुका है, बात पक्की हो चुकी है, कोई निशानी भी लगा चुका है, तो उसमें जाकर जो है वो टांग ना अड़ाए ना उनका मामला जो खराब करे। कोई अपना जैसा कि लोगों का तरीका कार होता है कि रिश्ता पसंद आ जाता है तो फिर ये है कि वो दरमियान में दूसरे का रोक कर अपना उसमें बच्चे लुच जाए वो तलते हैं नऊजुबिल्ला, तो ये गलत बात है। इसी तरह बैह के बारे में भी यही हुक्म है। वह नबी हो रही रहता अबू रजी अल्लाह से रवायत है ना रसूल सल्लम कल कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया ला वासामा यासेमो ना बाओ तय करे यासेमो हर राजोलो आदमी अला सौम अखी अलमुसलम मुसलमान भाई के बाओ तय करने पर। यानी अगर किसी मुसलमान भाई ने किसी सौदे के बारे में भाव तय कर लिया है तो दूसरा ऊपर जाकर वो उसमें टांग ना अड़ाए कि जी मैं तो इतना दूंगा तुझको और ये है कि आप मेरे साथ करें इसको छोड़ दें और बात भी पक्की हो चुकी हो। तो रवा मुस्लिम इस इमाम मुस्लिम ने रवायत किया है तो ला यासिम और रजुल सौम अखी अलमुसलम पूरी हदीस का तर्जमा अंडरलाइन कर लीजिए कि आदमी अपने मुसलमान भाई की बै तय होने पर भाव ना करे। अच्छा जी आगे जाबिर रजी अल्लाह अनु की हदीस है बन जाबिर काला काला रसूलुल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यबे हादिरुन लिबादिन के ना बेचे कोई शख्स चीज़ फरोख्त करे हादिरुन कोई शहरी शहर में रहने वाला लिबादिन किसी देहाती के लिए दाउन नासा लोगों को छोड़ दो उनके हालात पर यरदुकुल्लाहु बादहुम मिन बादिन के अल्लाह पाक उनके बाजों को बाद से रिजक देता है तो आप उनमें रुकावट ना बने और उनको छोड़ दो आजादाना वो लोग जो हैं वो लेन देन करें तुम उसमें जाकर रुकावट ना बना करो। 2852 हदीस है। हाँ जी हदीस की इबादत दाऊ अन्नासा यरदुकुल्लाहु बादहुम मिन बादिन का तर्जमा के लोगों को छोड़ दो ताकि अल्लाह ताला उनके बाज से बाद रोजी दे। और पहली हदीस जो इससे पहले है उसकी ये बात मैंने वजाहत कर दी थी 2851 की, जिसका मतलब यही है कि चीज़ की कीमत तय हो गई हो और मालिक भी राजी हो चुका हो तो कोई दूसरा शख्स ज़्यादा कीमत देकर उसको खरीदने की कोशिश ना करे क्योंकि उसमें दूसरे मुसलमान की हक तलफी होती है और उसको नुकसान होता है। ये है 2851 हदीस ऊपर वाली जो है ये अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की ला यासिमुर रजुल अला सौम अखील मुस्लिम, और दूसरी हदीस का भी मतलब यही है। तो आगे हैं 2853 हदीस वा नबी सईद अल खुदरी अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से ये रिवायत है काला कहते हैं कि नहा रसूलुल्लाह के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका अन लिबसतैन दो किस्म के कपड़ों से जो कि इंसान पहनता है वन बैतैन और दो किस्म की जो कारोबार या लेन देन या तजारत है दो किस्म की तजारत से मना किया और दो किस्म के पहनने वाले कपड़ों से मना किया। तो अन नहान मुलामसाते मुलामसा से रोका वल मुनाबजाते फिल बैये और मुनाबजा से रोका दो किस्म की जो बै जो के जिसमें ममानियत है जो आपने रोका दो किस्म की वो एक तो मुलामसा मुलामसा है और दूसरी मुनाबजा है। हाँ जी खरीदो फरोख्त के बारे में वल मुलामसा तो मुलामसा क्या है ज़हन में रखिएगा नेवर फॉरगेट कीप इन योर माइंड लम्स रजुले बिसौब आखिर बियादेही बिल्लैल औ बिन्नहार कि आदमी जो है वो लम्स रजुल आदमी छुए टच करे दूसरे आदमी का कपड़ा यानी जैसे वो ले रहा है वो कपड़ा तो उसको हाथ से टच कर ले हाथ से छू ले बिल्लैल औ बिन्नहार रात को या दिन को दिन के वक्त या रात के वक्त वो सिर्फ छूता है टच करता है देखता नहीं उसकी क्वालिटी या रंग या जो भी वला यक्लिबुहु इल्ला बिदालिक और नहीं वो उसको उल्ट पलट करके भी नहीं देखता सिवाय इसके कि उसने उसको सिर्फ टच किया है उसको इसको कहते हैं मुलामसत मुलामसा लमस का माने छूना होता है ये ध्यान में रखिएगा वल मुनाबजा तो और मुनाबजा क्या है। हाँ जी नबजा का मतलब था फेंकना कोई चीज
मुनाबजा अन बेजर रजुल रजुल बिसौबिही, कि आदमी फेंकता है आदमी की तरफ कोई कपड़ा, व यम बेदुलाखरु सौबाऊ, और दूसरा जो शख्स है वो अपना कपड़ा फेंकता है उसकी तरफ, व यकून दालिगा बई ओहमा अन गैर नदरिन, तो इस तरह उन दोनों की आपस में जो बै है यानी खरीदो फरोख्त या लेन देन वो जारी होता है, चलता है बगैर देखे कोई चीज, अन गैर नदरिन, देखना नहीं, उसने उसकी तरफ फेंका, उसने उसकी तरफ फेंका, बस जी ठीक है जो भी आ गया, वला तरा दिन, और ना ही एक दूसरे की रजामंदी के साथ, बगैर रजामंदी के बगैर देखे वो दोनों जो है वो उनको एक दूसरे का कपड़ा कबूल करना पड़ता है, ये किस्म का जुआ ही है। वल्लिबसतैनि, और दो पहनावे, दो किस्म के लिबास जिनसे आपने मना फरमाया, एक तो इश्तेमालु सम्माए, एक तो सम्मा इश्तेमालु सम्मा, यानी इससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका। इश्तेमालु सम्मा क्या है? वसम्माउ अय्यजअला सौबहु अला अहदियाति, कही है कि ये कि आदमी रखता है अपना कपड़ा अपने दो कंधों में से किसी एक पर, जो लपेटा होता है ना कपड़ा अपने जिस्म पर नीचे से ऊपर तक, उनमें से एक उसका पहलू जो है वो अपने दो कंधों में से कंधे पर रखता है, फयबदुवा अहदु शिक्कैहि, तो उसका एक पहलू जो है वो नंगा हो जाता है, जाहिर हो जाता है, लैसा अलैहि सौबुन, जिस पर कोई भी कपड़ा नहीं होता, तो वो जब एक पल्लू यानी एक उसका पहलू जो है कपड़े का वो रखता है अपने दोनों कंधों में से किसी एक पर, तो दूसरी साइड उसकी जो है कंधे की साइड वाली वो नंगी हो जाती है। वह लिबसा तो लुखरा, और दूसरा लिबास यानी पहनावा पहनने का जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया वो क्या है, कि इश्तेमालु सम्मा, हाँ जी वो क्या है, वल्लिबसतुल उखरा, दूसरी किस्म का पहनावा जो कि जिससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया वो क्या है, इहतिबाउ बिसौबे ही, उसका गोट मार कर कपड़ा, गोट कपड़ा पहन कर गोट मारना या बैठना, यानी गोट मार कर इस तरह बैठना, इहतिबाउ बिसौबे अपने कपड़े को लपेट कर, वाह जाले सुने साल में को बैठा हुआ हो, लई साला फर्ज यही मैंने शयुन, कि उसकी शर्मगाह जो है उस पर कोई चीज ना हो, मतलब ये कि बाज़ अब ये जो कंदूरा होता है ना, ये जो पहनते हैं अरब लंबी कमीजें जो हैं, तो बाज़ लोग जो हैं वो अपने नीचे कोई पाजामा नहीं पहनते ना अंडरवियर, तो वो जब बैठते हैं तो इस अंदाज से बैठते हैं कि वो उनका सतर खुल जाने की जो है वो इम्कान होता है, या उस वक़्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ ये चीज़ किसी तरह लिबास चलते थे और कपड़े बहुत कम होते थे, इसी तरह यह है कि गुरबत और इफलास बहुत था, तो आमतौर पर ये लोग इस तरह करते, और जब बैठते या एक तरफ झुकते तो कभी उनके पहलू नंगे हो जाते और कभी उनकी शर्मगाह खुल जाती। मुत्तफ़क़ुन अलैह, तो मुत्तफ़क़ अलैह ये हदीस है, तो ये जो 2853 हदीस जो हमने पढ़ी है अभी, तो इसमें असम्मा हदीस में लफ्ज़ असम्मा से मुराद ये है कि आदमी अपना कपड़ा अपने कंधे पर इस तरह डाले कि उसका एक पहलू जाहिर हो जाए और उस पर कोई और कपड़ा ना हो। अच्छा जी, अदी तलब आगे आते हैं 2854, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने ये रिवायत कहा, वो कहते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बई अलहसाते, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कंकरों की बै से, यानी कंकरी फेंक कर बै करना, ये भी एक तरीका था वहाँ अरबों के यहाँ, ये भी एक जुए की किस्म थी, वन बई अल गरर, और धोखे की बै, कंकर की बै और धोखे की बै जो है कंकर फेंक कर बै करना, 2854 हदीस। तो ये बैउल हसात का मतलब, ये एक तो अंडरलाइन कीजिए कि आदमी कंकर फेंके और जिस चीज पर वो कंकर जाकर गिरे तो उसी की बै शुमार की जाए कि यही चीज मेरी है जिस पर वो जो है वो फेंकेगा, तो इसका जाहिलियत में रिवाज था, और बैउल गरर का मतलब यही है कि जिसके मिलने या ना मिलने में तरद्दुद हो, जैसे दरिया में मछली और हवा में परिंदे वगैरह, इनकी बै कर लेना, ये जो परिंदे उड़ते जा रहे हैं ना, ये मैंने तुझे इतने में दिए, ये जो परिंदों के उड़ते जा रहे हैं ये मैंने इतने में तुझे दे दिए, ये अजीब, ये अजीब मामला है, या ये जो पानी है ना, पानी इसके अंदर जितनी मछली है उसको पता नहीं कितनी मछली है, तो मैंने तो इतनी कीमत में दे दी,
तो ये बै और गरज, इसकी और भी कई मिसालें हो सकती हैं जो आजकल बड़ी मुतदावल हैं। गोया कि बै तो होती नहीं, जुआ होता है, वो अल्लाह रहम करे। और इसी तरह 2855 हदीस है हमारे पास वान इब्ने उमर अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह नुमा से रवायत है। ये सारी सूरतें अजीज तलबा जरा नोट करते चले जाइए कि किस कदर हमारे माशरे में ये मुतदावल हैं और क्या कुछ हम करते हैं और क्या कितना हलाल खाते हैं और कितना आराम खाते हैं। वलियाज़ु बिल्लाह। काला अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह नुमा से रवायत है, कहते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बैय हबल हबलती, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है किसकी बया से, कि बई बई हबल हबला यानी गाबन ऊंटनी की बै, इससे वकाना बैयाना। और ये एक ऐसी बै थी, ऐसा कारोबार था कि यताउ यतबायुहू यतबायाउहू तबाया यतबायाउ ये तफाउल बाब है। यतबायाउहू अहल जाहिलिया, जाहिलियत में अहल जाहिलियत जो है वो इसकी खरीदो फरोख्त करते, लेन देन करते। तरीका क्या क्या होता, बै व हबल हबला कान रजुल यबताउल जजूरा, कि एक आदमी जो है वो खरीदता था एक ऊंटनी, ऊंटनी जो है वो खरीदता शी कैमल, इला अन तुम ताजा नाका, तो इस शर्त पर कि ये जो ऊंटनी है ये जो बच्चा जनेगी, सुम्मा तुम ताजा सुम्मा तुम ताजो अल्लाह तीफी बतनया, फिर वो भी बच्चा आगे जनेगी जो इसके बतन में है। यानी ये ऊंटनी जो है वो जब बच्चा जने तो फिर वो भी आगे बच्चा जने जो उसके पेट में है। तो जब ये पेट में जो पैदा होने वाली है वो उसमें से जब वो बच्चा जनेगी तो फिर जाकर मैं तुझे कीमत दूंगा, वरना फिर मेरी मर्जी जो मैं करूं जो चाहूं करूं। तो ये बै हबलुल हबला गाबन ऊंटनी की बै मुत्तफ़क़ अलैह, ये मशरूत होती थी। तो मतलब यही है कि आदमियों से करार पर ऊँटनी खरीदता कि ये ऊँटनी बच्चा जनेगी और फिर जब वो बच्चा आगे अपना बच्चा जनेगी तब उसकी कीमत अदा करूंगा वरना नहीं। तो अब वान अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह नुमा से ये रिवायत है, काला कहते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन असबिल फहले, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया असबिल फहल, कि यानी मादा यानी नर से मादा को जुफ्ती कराने की उजरत लेने पर, यानी नर जो है उससे जुफ्ती कराते हैं ना मादा को ताकि वो आगे बच्चा जने गाभिन हो जाए प्रेग्नेंट हो जाए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी उजरत लेना असबिल फहल कहते हैं, जुफ्ती कराने पर उजरत लेना, इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया असबिल फहल, इसको जहन में रखिएगा। और आगे हदीस है ये भी इसी माने में, अबन जाबिर जबर रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है, काला कहते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बैय दिराबिल जमल, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है ऊंट की जुफ्ती कराने से की बै से, ऊंट की जुफ्ती ऊंट से जुफ्ती कराने के पैसे लेना या कीमत लेना इससे। वन बैल माए वल अर्दे, और इसी तरह पानी को फरोख्त करने या जमीन को फरोख्त करने से ये मना फरमाया अपने लिए तोहरा सा, के ताकि खाती खेती बाड़ी उसमें की जाए, खेती बाड़ी के लिए दी जाने वाली जो जमीन है ले तोहरा सा खेत ताकि उसमें खेती बाड़ी की जाए। तो ऐसी बै पानी को फरोख्त करना और जमीन को, हाँ जी, खेती बाड़ी के लिए दी जाने वाली जमीन और पानी पर उजरत लेने से मना फरमाया है। तो एक तो दिराबुल जमल, हाँ जी, ये माना इसकी इसमें रुकावट है, और दूसरी जमीन के बेचने से मुराद मुजारात है, मुजारात करना, बेचना मुराद ये नहीं है कि आदमी फरोख्त कर दे, वो तो जायज़ है। अन बई अलमा वल अर्द, पानी फरोख्त करना या जमीन फरोख्त करना इससे मुराद है मुजारात। और कबल अजीम बयान हुआ है कि इससे मुराद नई तनजीही है, ये पहले बयान हो चुका है या हो होगा कि ये नहीं तनजीही है, यानी ये हराम नहीं है, मुजारत जायज़ है। बट्टे पे जो है ज़मीन ली जाती है और लोग उसमें काश्तकारी करते हैं, किसी की ज़मीन होती है उसमें मेहनत कोई करता है और उसकी जो अपना है उसका तय कर लेते हैं कि इतना हिस्सा जो है मेरा होगा और इतना हिस्सा जो है वो मालिक का होगा, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। वान हो, और इसी से जाबर रजी अल्लाह अन्हु से ये रवायत है, काला कहते हैं ना, लेकिन बेहतर यही है अजीज तलबा कि इसे बचा जाए, जमीन ले ले।